सनसेट इतना ब्यूटीफुल हो रहा था कि 2 मिनट के लिए मुझे लगा कि मैं तो किसी मूवी की हीरोइन हूँ। और तभी मुझे याद आया, अरे यार कल तो मदर्स डे है। फिर क्या, ना फ्लावर्स, ना टेडी, ना शॉपिंग मॉल, ना अमेज़न। सोचा कुछ यूनिक गिफ्ट दूँ मम्मी को, इसलिए मैंने अपने होम गार्डनिंग से फर्स्ट हार्वेस्टिंग की कद्दू की। ये कोई ऐसा वैसा कद्दू नहीं है, मम्मी ने ही लगाया था और मैं इसकी हार्वेस्टिंग कर रही हूँ फर्स्ट टाइम। वैसे तो मैंने कुछ और भी गिफ्ट दिया है मम्मी को, बट वो सीक्रेट है। तो अब करते हैं मेरे मिनी जंगल का टूर। तो यहाँ लाल और हरे साग हैं, इसकी मैं हार्वेस्टिंग कर रही हूँ। उसके बाद फिर यहाँ पे लगे हुए हैं टमाटर, इसमें अभी फ्लावरिंग हो रही है। और ये प्लांट पता है मैंने कहीं से चोरी करके लाया था, इसकी स्टोरी मैं बाद में आपको बताऊंगी। और यहाँ मैं तोड़ रही हूँ पुदीना का पत्ता। सच बोलूँ तो होम गार्डनिंग की वाइब से अलग होती है। ओके बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।